घने जंगल में एक ताकतवर बाघ रहता था। एक दिन उसकी पत्नी ने एक नन्हे शावक को जन्म दिया। बाघ अपने बच्चे से बहुत प्यार करता था और उसे शिकार करना सिखाने लगा। लेकिन नन्हा शावक डरपोक था। एक दिन बाघ ने उसे नदी के पास अकेला छोड़ दिया ताकि वह खुद पर भरोसा करना सीखे। अचानक एक जंगली कुत्तों का झुंड आ गया। शावक ने हिम्मत जुटाई और दहाड़ लगाई। उसकी दहाड़ सुनकर बाघ आ गया और कुत्ते भाग गए। शावक ने सीखा कि आत्मविश्वास से हर डर पर जीत पाई जा सकती है। थैंक यू वॉचिंग फॉर दिस वीडियो।